मेरे पास एक शानदार विषय है, मैकेनिकल कीबोर्ड मॉडिंग। अगर आप अपने कीबोर्ड को कस्टमाइज करना चाहते हैं, तो ये प्रक्रिया न केवल मजेदार है, बल्कि आपके टाइपिंग अनुभव को भी बेहतर बना सकती है। सबसे पहले कीबोर्ड के स्विचेस पर ध्यान दें। स्विचेस कीबोर्ड का दिल होते हैं। आप विभिन्न प्रकार के स्विचेस के साथ प्रयोग कर सकते हैं, जैसे कि क्लिकी, लिनियर या टैक्टाइल। क्लिक की स्विचेस टाइपिंग के दौरान एक खास आवाज देते हैं, जबकि लिनियर स्विचेस बहुत ही स्मूथ होते हैं। अगर आप गेमिंग के लिए कीबोर्ड मॉड कर रहे हैं, तो लिनियर स्विचेस एक बेहतरीन विकल्प हो सकते हैं। अब बात करते हैं कीबोर्ड के की कैप्स की। की कैप्स को बदलना एक आसान और प्रभावी तरीका है अपने कीबोर्ड को नया लुक देने का। आप प्लास्टिक, पीवीसी या यहां तक कि मेटल की कैप्स का चयन कर सकते हैं। रंग और डिजाइन के मामले में आपके पास अनगिनत विकल्प हैं। अपने कीबोर्ड को पर्सनलाइज करने का यह एक शानदार तरीका है। फिर आता है ल्यूमिनेशन, आरजीबी लाइटिंग। आजकल के कीबोर्ड्स में एक आम फीचर है। आप अपने कीबोर्ड को विभिन्न रंगों में सेट कर सकते हैं। कुछ कीबोर्ड्स में प्रीसेट लाइटिंग मोड होते हैं, जबकि अन्य में आप खुद से कस्टम लाइटिंग बना सकते हैं। यह न केवल देखने में अच्छा लगता है, बल्कि गेमिंग के दौरान भी माहौल को बढ़ाता है। अब हम बात करते हैं साउंड डेडनिंग की। अगर आप अपने कीबोर्ड की आवाज को कम करना चाहते हैं, तो आप फोम या साइलेंसर पैड्स का उपयोग कर सकते हैं। ये आपके कीबोर्ड के अंदर लगाकर टाइपिंग के दौरान होने वाली आवाज को कम कर देते हैं। इससे टाइपिंग का अनुभव और भी सुखद हो जाता है। एक और महत्वपूर्ण पहलू है कीबोर्ड का लेआउट। आप अपने कीबोर्ड के लेआउट को भी कस्टमाइज कर सकते हैं। कुछ लोग 10 कीलेस कीबोर्ड पसंद करते हैं, जबकि अन्य फुल साइज कीबोर्ड का चुनाव करते हैं। यह पूरी तरह से आपकी जरूरतों और पसंद पर निर्भर करता है। अंत में, मॉडिंग के दौरान धैर्य रखना बहुत जरूरी है। कभी कभी चीजें सही नहीं होती हैं, लेकिन यही तो इस प्रक्रिया का मजा है। अपने कीबोर्ड को मॉड करते समय आपको सीखने और प्रयोग करने का मौका मिलता है। तो अपने कीबोर्ड को मॉड करने के लिए तैयार हो जाइए। यह न केवल एक प्रोजेक्ट है, बल्कि एक अनुभव भी है। अपने कीबोर्ड को अपने तरीके से कस्टमाइज करें और अपने टाइपिंग अनुभव को एक नई ऊंचाई पर ले जाएं।